तो गाइस आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हमें नेचर से कितने कलर मिल सकते हैं और फिर मैं बनाने वाला हूँ नेचर के कलरों से एक पेंटिंग। तो सबसे पहला कलर होगा हमारा ग्रीन, क्योंकि ग्रीन इज लाइफ और प्रकृति में सबसे ज्यादा ग्रीन ही कलर होता है। सेकंड हमें मिला प्रकृति में छोटे छोटे पौधों से ब्लू कलर, और इस गीली मिट्टी से हम लेंगे ब्राउन कलर जो हमें ट्री के कलरों में काम आएगा। और ये पीले फूल देंगे हमें ब्राइट येलो कलर। फिर ये छोटे छोटे फूल देते हैं हमें पर्पल कलर। तो ये रहे हमारे टोटल 5 कलर। अब इन सब कलर को यूज करके मैंने बनाई एक ब्यूटीफुल सीनरी। अगर आपको इन कलर बनाने और सीनरी बनाने की फुल प्रोसेस वीडियो चाहिए तो कमेंट कर देना।